कितने सारे तिमले लगे हुए हैं इस तिमले के पेड़ में। तिमला है, हाँ तिमला है। ये देखिए गाइस, इसी तरह का पकने वाला है वो। से लगे तो कभी मैंने ना, जब मैं अपने हट जा बच्चे, आगे से देखने दो जरा, तिमलों की भीड़ देखने दो, हटो जरा, साइड हो जाओ। माय गॉड।